ये 1 सेकंड का साउंड इफेक्ट आपकी बोरिंग शॉर्ट एंड वीडियोस को वायरल बना सकता है। इसे कहते हैं ईयर वॉर्म। ये व्यूअर के दिमाग को फोर्स अटेंशन देने पर मजबूर कर देता है। ध्यान से सुनो, हर ट्रांजैक्शन पर मैं हल्का सा साउंड डालती हूँ। पोस्टर बनाना है बट आइडिया ही नहीं आ रहा है। कैसे फॉन्ट हो, कैसे कलर्स हो, कोई डिजाइन आइडिया नहीं है। रिलेटेबल राइट? ये व्यूअर का 3 सेकंड अटेंशन स्पैम रीसेट कर देता है। बिना साउंड के लोग स्क्रॉल कर देते हैं। शॉर्ट और वीडियो बोरिंग लगती है। मेरे 3 फेवरेट वायरल साउंड इफेक्ट्स के नाम डिस्क्रिप्शन में है। गो चेक एंड यूज नाउ।